हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय चैनल। आज मैं काढ़ा बनाऊंगी खांसी के लिए, बिल्गम वाले खांसी के लिए और सूखी खांसी के लिए। तो हमने एक पैन ले लिए हैं, गैस ऑन कर दिए। तो हम इसमें डालेंगे 2 कप पानी। हम 2 लोगों के लिए बना रहे हैं। ये हमने 2 कप पानी डाल दिए। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हम इसे उबाल लेते हैं अच्छे से। हल्दी हमारे गले के लिए बहुत गुणकारी होती है, इससे हमारे गले की खराश सही हो जाती है। देखिए कैसे उबल रही है। अब हम इसमें आधा चम्मच सेंधा नमक डाल देते हैं। इसमें हम कोई मसाला वसाला कुछ भी नहीं डालेंगे। इसको अच्छे से हम पका लेते हैं जब तक ये आधा ना हो जाए इसका। देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा ये पानी आधा हो गया है पक करके। तो अब हम इसे गैस बंद कर देते हैं। अब उनको छान लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने 2 कप में छान लिए हैं। तो ये 1 कप का हम जिसको बिल्गम वाली खांसी आती है उसके लिए इसको हम देंगे रात में सोते समय। जब खाना खा करके जब एकदम से फ्री हो जाओ उसके बाद ये आप ले सकते हैं। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं लेना। और ये जो हमारा दूसरा वाला कप है तो हम इसमें 1 चम्मच देसी घी डाल देंगे। जिसको खूब सूखी खांसी आती है उसके लिए ये बहुत लाभकारी है। गले की खराश इससे दूर हो जाती है। इसको भी आप सोते समय रात में ले सकते हैं, उसके पहले नहीं ले सकते। कैसी भी खांसी आए 2 दिन में खांसी छूमंतर हो जाती है। दोस्तों, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। अगर आपको ये मेरी रेसिपी काढ़ा पसंद आए तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि ये काढ़ा आपको कैसे लगा। मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद।